चुनाव हो रहा है प्रयागराज में कुंभ चल रहा है 144 फोर्टी फोर इयर्स का बाद कुंभ के दौरान पांच तारीख को पहले भोटदान उसका जलपान कमल की निशान एक नंबर पर बटन दबा के अजय जी को फिर इस बार दिल्ली विधानसभा में भेजिए और भाजपा का एनडीए का सरकार बनाइए हमारी पार्टी बीजेपी ने जिस जिस प्रदेश में संकल्प पत्र जारी किया वादा किया एक पूरा वादा निभाने का काम किया लाडली बहिन योजना मैया योजना हमारा माँ काली योजना आप देख लीजिए महाराष्ट्र में सरकार बनने के पहले ही हम लोग चालू कर दिया जो जो हम लोग वादा किया था स्कॉलरशिप से लेकर बेरोजगार नौजवान को टाइपेड से लेकर माता बहन दीदी को हर महीने रुपया से लेकर सब योजना ने इम्प्लीमेंट किया बीजेपी ने महाराष्ट्र में हरियाणा में आप देख लीजिए जो एक सौ रुपया की योजना है वो योजना चालू कर दिया हमारे चीफ मिनिस्टर ने पांच सौ रुपया का जो एलपीजी गैस सिलेंडर का योजना राजस्थान में लाल शर्मा जी चालू कर दिया है छत्तीसगढ़ में हमारी जो जो मुख्यमंत्री है विष्णुदेव देव साई माता योजना में साल में एक बार बारह हजार रुपया और थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड रूपीज का क्विंटल का पेटी प्रोक्योरमेंट से लेकर दस लाख तक मुफ्त इलाज सब चालू कर दिया हमारी छत्तीसगढ़ का सरकार इस तरीके से उड़ीसा जो बंगाल की साटे हुए स्टेट है हम लोग का बगल का स्टेट है हुआ भी पचास हजार रुपया साल में एक बार दीदी बहन बेटी के लिए सुभद्रा माँ के नाम पर सुभद्रा योजना उड़ीसा में चालू हो गया इसलिए आप भाजपा की सरकार लाइए ढाई हजार रुपया हर दीदी बहन बेटी को मिलेगी भाजपा की सरकार लाइए पेंशन उल्डो पेंशन में फाइव हंड्रेड रुपीज एंसमेंट होगा पांच लाख रूपया मोदी जी देगा, देगा। आयुष्मान भारत के इलाज के लिए और भी पांच लाख दिल्ली का बीजेपी सरकार देगा दस लाख रुपया का फ्री ट्रीटमेंट बीजेपी देगा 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 पांच सौ तो रूपया का एलपीजी सिलेंडर मिलेगा और रक्षाबंधन और दिवाली के त्योहार पे एक एक सिलेंडर जैसे जोगी जी यूपी में दे रहा है आने वाला समय में बीजेपी का सरकार यहाँ देने वाला है अगले पांच साल फ्री रेशम से लेकर प्रधानमंत्री आवास योजना का घर से लेकर साझ भारत के अंदर शौचालय निर्माण से लेकर जल जीवन मिशन की अंतर्गत हर घर नल से जल देने का काम हम लोग करेगा जोगी जी ने चैलेंज किया केजरीवाल जी को हम लोग प्रयागराज में त्रिवेणी संगम में इतना साफ सुथरा कर दिया है त्रिवेणी संगम में सब लोग डुबकी लगा रहा है अखिलेश लगा रहा है आप एक बार जमुना को देखिए माता जमुना का किस तरीके से हालत बना दिया हिंदू विरोधी केजरीवाल आम आदमी पार्टी आप थोड़ा देख लीजिए इसलिए इसको फेंकने का काम आपको करना पड़ेगा आपको करना पड़ेगा आपका राज बंगाली हिंदू बंगाली बांग्लादेश घटोना आपका राजे खेच बांग्लादेश বাঙালি হিন্দু সাতচল্লিশ সালের পর থেকে এক কাপড়ে পালিয়ে আসতে হয় বাংলাদেশ সেখানে আজকে হিন্দুদের অস্তিত্ব বিপন্ন সাতচল্লিশে হিন্দু আবাদি ছিল তেত্রিশ পার্সেন্ট একাত্তরে ছিল বাইশ আজকে সাত পার্সেন্ট মাত্র বাংলাদেশে হিন্দুদের ওখানে যেমন আফগানিস্তান পাকিস্তানে জৈন সমাজ হিন্দু সমাজ করছে তাই বাঙালি হিন্দুদের বলবো একমাত্র যদি আমাদেরকে রক্ষা করতে পারেন হিন্দু হৃদয় সম্রাট নরেন্দ্র দামদর দাস মোদী করতে পারেন অন্য কেউ করতে পারবে না মোদিজি এবং যোগীজি পাঁচশো বছরের স্বপ্ন পূরণ করে রামলালার জন্মস্থানে রাম মন্দির বানিয়েছে সরকারের টাকায় নয় সমস্ত হিন্দুরা বিশ্ব হিন্দু পরিষদের মাধ্যমে নিধি দিয়েছে মোদিজি ছিলেন বলে কেদার ধাম মন্ত্রী ধাম নবরূপে সেচেছে মোদিজি ছিল বলে মহাকাল উজ্জয়নী रूप तो हुए मोदी जी छिलो बोले काशीदाम काशीधाम है मोदी है तो है तो मुमकिन इसलिए हार वोट मोदी जी का निशान कमल पर देना पड़ेगा और मोदी जी को हार मजबूत होगा तो भी होगा, भारत भी मजबूत होगा विकसित भारत तब होगा जब दिल्ली

অপব্যবস্থকারীরা ছড়িয়ে পড়ছে তাদের জন্য কেজরিওয়াল সরকার আধার কার্ড এপি কার্ড রেশন শৌচালয় জল সব ব্যবস্থা করে দিচ্ছে যাতে আপনারা আফগানিস্তান পাকিস্তান বা বাংলাদেশের মতো সংখ্যালঘুতে পরিণত হন তাই জাগল সবাই পশ্চিম বাংলায় চব্বিশ তারিখ দুর্গা পূজায় পাঁচটা জায়গায় দুর্গা মূর্তি ভেঙেছে হাওড়া শ্যামপুর সহ পশ্চিম বাংলায় উত্তরবঙ্গে ফাদা কাটাতে দুর্গা পূজায় হামলা হয়েছে গার্ডেন হামলা হয়েছে জগদ্ধাত্রী পূজায় হামলা হয়েছে কলকাতার রাজা বাজারে কালী মাতার উপর পুজোতে হামলা হয়েছে এবং আজকেই দেখবেন একটা বিদ্যালয়ে গিয়ে सरस्वती पूजो करा ना सरस्वती माँ का पूजा नहीं करेगा नहीं करने देगा ये कौन बोल रहा है ये पॉलिटिक्स तुष्टिकरण का राजनीति इसको खत्म करने के लिए सब सनातनी को एक होना चाहिए हमी नंदी ग्राम में हिंदू देर को ममता बनर्जी के हारिए एक हजार नौ सौ আমরা কথা দিতে পারি হরিয়ানা মহারাষ্ট্র যেতার পরে আপনারা যদি দিল্লি আমাদের হাতে দেন 26শে বাংলাতেও ঘনাতনি সরকার তৈরি হবে রাষ্ট্রবাদী সরকার তৈরি হবে কাঁটা তারের বেড়া সম্পূর্ণ হবে আর যত রোহিঙ্গা আছে hospetia আছে তাদের খাদানোর কাজ দাঁড়ানোর কাজ আমরা করব আমাদের ভিডিও ভালো লাগলে লাইক এবং শেয়ার করুন কমেন্ট সেকশনে গিয়ে জানান আপনাদের মতামত আরও ভিডিও পেতে আমাদের চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করুন এবং প্রতি মুহুর্তে খবরের আপডেট পেতে প্রেস করুন বেল আইকন